ज़रिए आप इसको चला सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं आप इसको। मतलब 150 बैटरी और दो सोलर जो शीशे होते हैं, पैनल होते हैं, इस पर आप इसको इजीली चला सकते हैं। ये है हमारा शॉर्ट सा डेमो चैंगहांग रेफ्रिजरेटर जो है 308P। इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को